नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज हम इन्वर्टर के बजाय यहाँ पर लाए हैं 3 वाला सेटअप बॉक्स। तो दोस्तों आजकल सेटअप बॉक्स बहुत ही ज़्यादा चल रहा है, लेकिन उनमें दिक्कत भी ऐसी आ रही है कि इसमें पिक्चर आ जाती है लेकिन साउंड नहीं आती है। तो दोस्तों चलिए आज हम उसे बताएंगे कि ये प्रॉब्लम कहाँ से आती है। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम आती है यहाँ पर इसकी जो साउंड आईसी लगी है, जब ये हमारी ओपन हो जाती है तभी ये प्रॉब्लम निकल कर आती है। इसको चेक करने के लिए दोस्तों आपको अपना जो ऑडियो वाली तार लेनी हो, यहाँ पर पिन आप देख सकते हो, आपको इस पिन पर लगाना है। और दोस्तों अगर यहाँ पर आपकी ऑडियो आ रही है तो इसका मतलब आपकी आईसी ख़राब है। अगर यहाँ पर ऑडियो नहीं आ रही है तो आपकी ये मेन आईसी ख़राब है। यहाँ पर आप देख सकते हो, ये हमारी यहाँ पर होती है सिग्नल वाली आईसी, ये होती है ऑडियो वीडियो वाली आईसी। दोस्तों अगर यहाँ पर आपकी यहाँ पर आ रही है तो दोस्तों आपको इस आईसी को यहाँ से चेंज कर देना है, आपके यहाँ पर साउंड ओके आ जाएगी। तो दोस्तों बस आज की वीडियो में इतना ही।